अस्सलामुअलैकुम। आज हम बहुत ही टेस्टी चिकन करी बनाएंगे। सबसे पहले चिकन अच्छे से धो लें, फिर उसमें छोटे छोटे कट लगाएं जिससे हमारे चिकन के अंदर मसाला आसानी से भर जाए और वो खाने में भी टेस्टी लगे। सारे पीस में आपको कट लगाना है, चाहे छोटा छोटा लगाओ। अब हम इसमें 1 चम्मच नमक ऐड करेंगे, 1 चम्मच पिसी हुई लाल मिर्च ऐड करेंगे। अब हम इसमें 2 चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट ऐड करेंगे और अब इसको हम अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। मिक्स करके इसको 10 से 15 मिनट के लिए छोड़ देंगे। अब हम एक कुकर ले लेंगे और उसमें 2 से 3 बड़े बड़े चम्मच तेल डाल लेंगे। अब हम इसमें खड़ा गरम मसाला ऐड कर लेंगे। गैस को बिल्कुल लो पर रखेंगे, ज़्यादा हाई नहीं करेंगे और चम्मच चलाते रहें, गरम मसाला बिल्कुल भी जले ना। अब हम इसमें 2 कटी हुई हरी मिर्च ऐड करेंगे और चम्मच चलाते रहें, नीचे लगने बिल्कुल भी ना दें। अब इसमें अदरक लहसुन का पेस्ट ऐड करें और चम्मच चलाते रहें, बिल्कुल भी नीचे चिपके ना। अब इसमें पिसी हुई प्याज ऐड कर लें और सबको अच्छी तरह से मिक्स कर लें और चम्मच चलाते रहें। अब इसमें 1 से 2 छोटे चम्मच लाल मिर्च ऐड करें, क्योंकि हमने मैरिनेट करने में भी लाल मिर्च का उपयोग किया था, पिसी हुई लाल मिर्च का। अब 1 चम्मच हल्दी को ऐड करें। अब 1 चम्मच नमक को भी ऐड करें। चम्मच चलाते रहें, कुकर में मसाला बिल्कुल भी चिपके ना, राइट साइड में सब जगह चलाते रहें। अब इसमें 1 छोटा गिलास पानी ऐड करें और मसाले को चलाते रहें। टेंशन न लें, पानी डालने से आपकी ग्रेवी में कोई भी दिक्कत नहीं आएगी। आपकी चिकन करी बिल्कुल मसालेदार बनेगी। समझ रहे हो? समझ रहे हो ना? चम्मच को चलाते रहें, जब मसाला तेल छोड़ देगा तो आपका मसाला कंप्लीट हो जाएगा। फिर आप उसमें चिकन ऐड कर सकते हैं।
और हाँ, वीडियो को बिल्कुल भी स्किप ना करें, वीडियो में बने रहें, नहीं तो आप बाद में कमेंट करके बोलेंगे हमसे तो घर में ऐसी चिकन करी बनी नहीं। अब इसमें पिसा हुआ टमाटर ऐड करेंगे और पिसे हुए टमाटर को भी हमारे मसाले में अच्छे से मिक्स कर लेंगे और चम्मच चलाते रहें, नीचे बिल्कुल भी लगने ना दें। जब तक हमारा मसाला पिस रहा है, जब तक जाके आप चैनल को सब्सक्राइब कर दो और बेल आइकन को भी प्रेस कर देना, जिससे हमारी वीडियो की नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले आ सके। देखिए हमारे मसाले ने तेल छोड़ना शुरू कर दिया है। अब हमारा मसाला कंप्लीट ही होने वाला है। अब हमारा चिकन करी का मसाला बिल्कुल ही अच्छी तरीके से कंप्लीट हो गया है। अब हम इसमें चिकन को ऐड करेंगे। चिकन ने जो अपने मसाले का पानी छोड़ा है उसको भी साथ में ऐड करें, उसको फेंकें ना। अब मसाले में चिकन को अच्छी तरह से मिक्स कर लें और देखिए हमारी ग्रेवी कितनी शानदार दिख रही है, आपको खाने में मज़ा आ जाएगा। हमारी चिकन करी का कलर देखिए कितना शानदार आया है, ये खाने में भी बहुत अच्छी लगती है। आप एक बार ज़रूर ट्राई करें। पाँच से 10 मिनट चिकन करी को ढककर पका लें। देखिए हमारी चिकन करी कितनी शानदार पक चुकी है। पर अभी वीडियो को स्किप ना करें, अभी भी इसमें कुछ डालना बाकी है। कलर देखिए अब कितना शानदार आया है। अब इसमें 1 कटोरी भरकर कस्तूरी मेथी को ऐड करें और आधा कटोरी चिकन मसाले को ऐड करें। अब अच्छे से मिक्स कर लें।
हमारी स्वादिष्ट चिकन करी बनकर तैयार है। अब हम इसको सर्व करेंगे। ये देखिए आप कितनी शानदार लग रही है। ऐसी चिकन करी घर पे बनाएं और अपने घर वालों को खिलाएं। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। टाटा बाय बाय, अल्लाह हाफिज़।